बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम स्टूडेंट्स को टीचर्स की तरफ से दिल की तमाम दुआओं से वेलकम। आज फेयरवेल 2024 जो हमने अपने भाई सेकंड ईयर और टेंथ क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए अरेंज करवाई है, तो आप तमाम स्टूडेंट्स इंटेलिजेंस का मुजाहरा करें। इंटेलिजेंट कौन होता है जी? इंटेलिजेंट वो इंसान है जो अपने आप को एनवायरनमेंट के मुताबिक अडॉप्ट कर ले, जो अपने आप को एनवायरनमेंट के मुताबिक एडजस्ट कर ले। तो अभी इंजॉय का माहौल है, तो आप तमाम स्टूडेंट्स ने इंटेलिजेंस का मुजाहरा करना है और पूरा इंजॉय करना है। और एक बात आप याद रख लेना, डिसिप्लिन इज वेरी कंपल्सरी फॉर योर सक्सेस। जो भी आपने करना है अंडर जितना भी कंट्रोल एनवायरनमेंट है, वो बच्चे हुडिंग जो कि बच्चे दूसरे को डिस्टर्ब करें वो आपने नहीं करनी। तो वेलकम करते हैं वर्दी प्रिंसिपल अब्दुल रशीद को। एंड माय डियर चिल्ड्रन, अस्सलाम वालेकुम। इट इज अ वेरी ब्यूटीफुल इवनिंग टुनाइट दैट वी ऑल आर गैदर्ड हियर। Dear students, follow in that and spirit. When you students of class first year, when you got admission in first year in this college, you were warmly welcomed by your seniors. And today, these seniors, after completing their 2 years of academic activities here in Concept College, they are departing today. Today we are gathered here to bid farewell to the outgoing second year class. These students are, they remain with us during their 2 years stay with us. They have shown some excellent performances in sports and in academics as well. Although the achievement is not as high as it was expected from them, as their parents were expected from them, but even then they tried their best, and I wish and I pray for their success in future life. Now, as we promised to with you people, that during the academic year there are 4 major events which took place in our college, starting from welcome party, excursion trip, sports gala, and last but not the least is farewell party. This farewell party is being organized in a very short span of time, keeping in mind the assignment that the students of class 9th and 10th they are going to take from 19th of February. They are appearing in the pre-board examination. One thing I want to tell you, students of class 9th and 10th, this pre-board exam is very, very important for all of you. Your performance in the set of exams was not up to the mark. After the set of exams, we conducted regularly RT system. Even then, there were some students, their performances were not up to the mark. And now, this pre-board exam is being planned to help you to achieve your goal and to assess yourself what preparations you have done for the final examinations and how much extra effort has to be put in to get the achieved result in the final examinations. Those students of class 9th and 10th who will miss the pre-board any paper, I am telling you, their roll number slips will be withheld by the college. They will not be given roll number slips. Class 9 and 10th, listen again. It is mandatory, it is compulsory. ये लाजमी है कि आपने हर पेपर प्री बोर्ड का देना है। अगर आपके जहन में कोई गलत बात है या कोई प्लानिंग होती है कि एक गंदा बच्चा सारे अच्छे बच्चों को पीछे निकाल देता है, तो वो तबाही होती है उस क्लास की, उन सारे बच्चों की। तो आपके लिए जो अल्लाह का हुक्म है, अमर बिन मारूफ व नहीं अनिल मुनकर, नेकी के काम में एक दूसरे का साथ दो, नेकी का हुक्म दो और बुराई में तहमत नहीं करना। तो प्री बोर्ड एग्जाम इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, यू शुड टेक दिस एग्जाम सीरियसली। और जिस तरह लास्ट ईयर
अभी हमारे रिश्तेदार के बच्चे बैठे हुए जिन्होंने स्टैंड अप किए है, री स्टैंड अप एग्जाम में खाली पेपर जमा कराए, मैं उनके वालदैन पर सिर्फ अफसोस का इजहार कर सकता हूँ। ये उनके वालदैन का और इन बच्चों का आपस में क्या तालुकात है कि वो वालदैन को खुशी देना चाहते हैं या वालदैन को तकलीफ देना चाहते हैं, ये आपका रिजल्ट बताता है। तो आप सब बच्चों से दरख्वास्त है, प्री बोर्ड एग्जाम को सीरियस लें, इसको तैयारी करें और अच्छे तरीके से एग्जाम पेपर लें ताकि आपको पता चल सके कि फाइनल एग्जाम के लिए हमारी तैयारी कहां तक पहुंची है। वेयर वी स्टैंड नाउ, हाउ मच एक्स्ट्रा एफर्ट इज रिक्वायर्ड। और चूंकि 10th क्लास के बच्चों को मैं अलविदा नहीं कह रहा, इंशाल्लाह ऑल ऑफ यू विल कम बैक टू क्लास फर्स्ट ईयर। आप लोगों के लिए दाखिला कन्फर्म है, सिर्फ मैट्रिक पास करनी है, मैट्रिक पास करें 60% मार्क्स दें तो सारे के सारे इंशाल्लाह फर्स्ट ईयर में एंटर होंगे। सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स बहुत अच्छे बच्चे हैं, कुछ बच्चों को जिसमें मैं अभी मुफस्सिल को कह रहा था कि बहुत देर बाद मुझे मुफस्सिल की शक्ल में एक अच्छा बेटा नजर आया। शुरू में मैं डांट ही रहा था कि ये अक्सर होते थे अक्सर, और डांट में भी प्यार होता है, आपका फायदा ही होता है कि आप व्हेन यू मिस द क्लासेस लॉस आपका होता है, वो लॉस रिकवर नहीं हो सकता। तो इन्होंने आखिर में आके अपने आप को प्रूव किया कि मैं आई एम वन ऑफ द बेस्ट स्टूडेंट। तो हर बच्चा अच्छा बच्चा है, सारे बच्चे आप लोगों ने बड़े यू आर ऑल ओबीडियंट स्टूडेंट, और कुछ बच्चों ने अच्छे रिजल्ट शो किए हैं, कुछ के रिजल्ट इतने अच्छे नहीं हैं जितने वो खुद अच्छे हैं, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि इस फेयरवेल पार्टी के बाद जो आपका टाइम है उस टाइम को प्रॉपरली यूटिलाइज करना है। जिस तरह माय डियर सन नमाज हम सब मुसलमानों पर फर्ज है, उसमें कोई छुट्टी की गुंजाइश नहीं है, सर्दियाँ हों गर्मियाँ हों दिन हो रात हो, जो नमाजें हम पर फर्ज है हमें अदा करनी है। इसी तरह जब तक आप स्टूडेंट हैं, when you are a regular student of college, to college, when college is open, you are all supposed to come to the college daily. अपने आप decide करना कि मैं छुट्टी करके घर तैयारी करूंगा, ये हमारा रिकॉर्ड जो बता रहा है कि ऐसे डिसीजन लेने वाले बच्चे अक्सर वो सफर करते हैं। लास्ट ईयर जो कॉलेज में जिसने टॉप किया था हसन, अभी वो आज के अबू आए हुए थे तो 3.88 उसका GPA फर्स्ट सेमेस्टर में रहा, वो प्यास में पढ़ रहा मैकेनिकल इंजीनियरिंग का गया, उस बच्चे की 100% अटेंडेंस थी। ये इब्राहिम आसिफ है, इब्राहिम है तला है, और कौन सेकेंडरी में जिसको ज्यादा अटेंडेंस में स्टूडेंट मिला, समी अल्लाह। तो ये जो बच्चे भी हैं जिनकी अटेंडेंस मैक्सिमम होती है उनका रिजल्ट भी अच्छा होता है, और जो बच्चे खुद ही डिसाइड कर लेते हैं हमें घर बैठ के तैयारी करनी है, तो माय डियर सन घर बैठ के तैयारी करनी होती तो कॉलेजेस खुद नहीं खोलने की जरूरत नहीं थी। कॉलेज इसीलिए खुलते हैं, वो बुजुर्ग कहा करते थे नो नॉलेज विदाउट कॉलेज। यहाँ पर आपके टीचर्स इतने एक्सपीरियंस इतने क्वालिफाइड टीचर्स हैं जो आपके हर कदम पर रहनमाई करते हैं, अगर आप उनकी रहनमाई से फायदा नहीं उठा सकते तो ये बदकिस्मती ही कहूँगा मैं। और अभी इसका मतलब ये 9th-10th के बच्चे जो है प्री बोर्ड में जाएंगे, लेकिन फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर क्लासेस अभी चलती रहेगी, अभी आपकी छुट्टियां नहीं है। जो आपके अंदर थोड़ी बहुत डेफिशिएंसी थी, थोड़े बहुत आप इनरेगुलर थे, आई एक्सपेक्ट फ्रॉम यू कि फ्रॉम मंडे ऑनवर्ड यू विल बी रेगुलर एंड योर अटेंडेंस विल बी 100% इंशाल्लाह टिल द लास्ट डे ऑफ योर लास्ट डे इन दिस मंथ। और मेरी दुआ है अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको जिंदगी के हर इम्तहान में कामयाबी का फरमाए, and you should come up with the expectation of your parents. आप मैं हमेशा कहा करता हूँ कि हर बच्चा काबिले एहतराम है, each one of you is respectable to me and to the whole faculty members. हम आप सब की इज्जत करते हैं, आप अपनी इज्जत करें। अभी मैं आपको ये मौका तो नहीं है, लेकिन कुछ बच्चे बाथरूम में जाकर वो स्मोकिंग का शौक पूरा करते हैं, ये बेटा ये सारे लानत वाले काम है, मैं ना भी बेटा लानत, ये आपके वालदैन के साथ आपकी नाफरमानी आएगी है। आपके वालदैन आपको सुबह दुआओं के साथ रुख्सत करते हैं, मेरा बेटा कॉलेज जा रहा है इल्म हासिल करने के लिए, वो बेटा उस्ताद को बताता है मुझे वाशरूम जाना है, वाशरूम में जाकर पता नहीं पीता है पानी पीता है,
क्या पीता है, और जो भी ईद करता है वो गुनाह का काम करता है। हम मुसलमान हैं, हमारे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पाक हस्ती हैं दुनिया में, न उनसे पहले कोई इस तरह था न उनके बाद कोई आया है। तो हमने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा है, तो हमने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करना है। अगर कहीं सीरत नबी में स्मोकिंग आपको जायज नजर आती है तो 100 बार है। अगर आपको झूठ बोलना सीरत नबी में से मिलता है तो रोज झूठ बोले, सुबह शाम झूठ बोले। वादा खिलाफी, अगर आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से आपको सबक मिलता है वादा खिलाफी का, तो करें वादा खिलाफी। मेरी दरख्वास्त है कि हम मुसलमान हैं, हम में से अब यहाँ पर बहुत से बच्चे हाफिज कुरान भी है, लेकिन कुरान को तर्जमे से पढ़ना अभी तक सीखा नहीं हमने। ये कुरान अल्लाह की किताब है, अल्लाह का पैगाम है, हमने कुरान को तर्जमे से पढ़ना है और फिर उस पर अमल करना है। तो मेरी ये दुआ है आप सब बच्चे ऐसे पाक-साफ हों जैसे आपके वालिदैन चाहते हैं, जैसे अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब मुसलमानों को पाक साफ देखना चाहते हैं। तो मेरी दुआ अगेन आप सब के लिए है, अल्लाह ताला आप सब को दुनिया और आखिरत में कामयाबियां अता फरमाए। आप जिस कॉलेज यूनिवर्सिटी में अप्लाई करें अल्लाह करे आपका पहली लिस्ट में नाम आए। अभी आपके पास वक्त है, अभी रमजान की बरकतें आने वाली हैं, रमजान में रोजा रखेंगे, कुछ खाना पीना नहीं होता, सारा दिन पढ़ते रहेंगे। सर्दियों के रोजे, कोई भूख प्यास नहीं लगती, ये अल्लाह की तरफ से आपके लिए एक ब्लेसिंग है। तो रमजान के महीने को यूटिलाइज करें मेहनत से और डेडिकेशन से, तैयारी करें। जहां कहीं कोई प्रॉब्लम होती है ये सारे आपके टीचर्स आपकी हर तरीक अवेलेबल है, इनकी कंपनी से फायदा उठाएं, इनके तजर्बे से फायदा उठाएं और अपना कैरियर बनाएं। अल्लाह ताला आप सब का हामिल नासिर हो। और मैं 10th के बच्चों को वंस अगेन आई अश्योर यू ऑल ऑफ यू आर एडमिटेड इन फर्स्ट ईयर प्रोवाइडेड दैट यू शुड गेट एटलीस्ट 60% मार्क्स इन मैट्रिक। थैंक यू वेरी मच अल्लाह यू गेव मी दिस प्लेटफॉर्म टू टॉक टू माई चिल्ड्रन। और आप तमाम बच्चों का शुक्रिया, आप सब तशरीफ लाए, थैंक यू वेरी मच।